आगामी 48 घंटे पर सतर्क घंटी तुषारपात सह शीतल लहरी जारी बढ़ुवा थंडा को दृष्टि रखी पाणीपाग विभाग जारी कला आडभाइजरी। सारा देश में पाग द्रुत गति में परिवर्तन होउछि एवं आगामी 24 रु 48 घंटा अनेक राज्य ପାଇଁ चैलेंजिंग साब्यस्त हो पारे। भारतीय पाणीपाग विभाग अनुसार डिसेम्बर 18 रु 22 मध्य दक्षिण भारत उत्तर एवं पहाड़ी अंचल पर्यंत वर्षा पवन कुहुड़ी थंडा लहरी एवं तुषारपात अनुभूत हेब। निरंतर सक्रिय पश्चिमी विस्तार जो थंडा वृद्धि पाइबार संभावना रही। पाणीपाग विभाग कहिछि जे ए परिवर्तन यातायात विमान एवं रेल सेवा को प्रभावित करिपारे। अनेक अंचल में दृश्यमानता कम थिबारु लोकंकु सतर्कता अवलंबन करबाकू पड़िबो। दक्षिण भारतर अनेक स्थान में गोटे दिन पर खराब पाग अनुभूत हो पारे। तमिलनाडु पुडुचेरी एवं अंडमान एवं निकोबर अंचल में प्रबल वर्षा होबार संभावना रही। चेन्नई एवं आखपाख अंचल में प्रबल वर्षा हो पारे। गत किछि दिन धरी लगातार वर्षा जोगु जीवन यात्रा व्याहत हो सारी एवं एही समय आश्वस्ति पाइबार आशा कम रही। पाणीपाग विभाग अनुसार दुईटी पश्चिम वायु गोटे पर गोटे देश में प्रवेश करिबो। प्रथम वायुमंडल डिसेम्बर 18 तारिख में पाखापाखि एवं द्वितीय वायुमंडल डिसेम्बर 20 तारिख पाखापाखि सक्रिय हो पारे। यार प्रभाव में उत्तर भारत एवं पहाड़िया राज्य गुड़िक पाग आहुरी खराब हो पारे। जम्मू काश्मीर हिमाचल प्रदेश एवं उत्तराखंड में वर्षा एवं तुषारपात होबार संभावना रही। जेतेबेले समतल अंचल में ठंडा पवन बहिबा फल तापमात्रा ह्रास पाइपे। उत्तर प्रदेश समेत अनेक राज्य में घन कुहुड़ी साधारण जीवन यात्रा को बाधा देउछि। सकाळे दृश्यमानता गुरुतर भाव में ह्रास पाउछि जहाँफल सड़क एवं रेल चलाचल प्रभावित होबार लागिछि। अनेक ट्रेन विलंब में चलुछि एवं केतेक को बातिल करबाकू बाध्य होउछन्ति। राज्यर अनेक जिले में प्रबल ठंडा एवं कुहुड़ी संपर्क में पाणीपाग विभाग सतर्कता जारी करिछि। रिपोर्ट न्यूज 24x7।